लिए हम एक पैन को गर्म करने रखेंगे और उसके बाद हम इसमें एक बड़ा मग पानी डालेंगे। मैंने यहाँ पर ये मिल्क मग लिया है, ये बड़े साइज का मग है। और अभी हम इस पानी को बॉईल होने देंगे। और उसके बाद मैंने यहाँ पर ये 4 काली मिर्च और 2 लौंग ली है। इन दोनों ही चीज़ों को कूट कर हम इसका पाउडर बना लेंगे और हम इसे पानी में डाल देंगे और पानी को बॉईल होने देंगे। लौंग सर्दी में बहुत फायदेमंद होती है, इसकी तासीर बहुत गर्म होती है। काली मिर्च का सेवन करने से सर्दी के मौसम में सर्दी, खांसी, जुकाम में राहत मिलती है। उसके बाद मैंने यहाँ पर ये 4 से 5 तुलसी की पत्तियां लिया है, इसको मैंने अभी धो लिया है। तो हम इसे पानी में डाल देंगे और पानी को अभी हम लो फ्लेम पर 2 से 3 मिनट तक बॉईल होने देंगे। और उसके बाद मैंने यहाँ पर ये आधा चम्मच सॉल्ट का पाउडर लिया है। सॉल्ट में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो कि सर्दी में होने वाली बहुत सी समस्याओं से छुटकारा दिलाते हैं। और तुलसी, जैसा कि सब लोग ही जानते हैं, प्राकृतिक औषधि है और ये सर्दी में होने वाली बहुत सी समस्याओं से हमें छुटकारा दिलाती है। तो अभी हम इस पानी को 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से बॉईल होने देंगे। और हमें इस पानी को तब तक बॉईल करना है जब तक कि ये जो हमने पानी रखा है उसका आधा ना रह जाए। और उसके बाद मैंने यहाँ पर ये एक बड़ा चम्मच गुड़ लिया है, तो मैंने गुड़ को छोटे छोटे पीस में इस तरीके से करके इस पानी में डाला है। आप गुड़ को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं और अगर आपके पास गुड़ नहीं है तो फिर आप शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। प्राकृतिक तौर पर पाए जाने वाला गुड़ स्वाद के साथ सेहत का भी खजाना है। इसकी तासीर गर्म होने के कारण यह सर्दी, जुकाम और खासतौर से कफ से राहत देने में मदद करेगा। हमें इस काढ़े को तब तक बॉईल करना है जब तक कि ये बॉईल होकर आधा ना रह जाए। तो अब हम इसे छान लेंगे। तो अभी हमने यहाँ पर इस काढ़े को छान लिया है और इस तरीके से तैयार हो जाती है हमारी ये होम रेमेडी, जिसे कि हम काढ़ा के भी नाम से जानते हैं। और ये हमें सर्दी, खांसी, जुकाम इन सभी चीज़ों से राहत दिलाएगी। और इसे हमें दिन में 2 बार पीना है। और अगर आप इसको ऐसे नहीं पी सकते हैं तो फिर आप इसमें थोड़ा सा गर्म दूध भी ऐड कर सकते हैं। और बच्चों के दूध में हम इसको 2-2 चम्मच कर ऐड कर सकते हैं अगर बच्चा साल भर का है तो। अगर बच्चा साल 2 साल से थोड़ा बड़ा है तो फिर आप इस काढ़े की क्वांटिटी को थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं उसको देते समय। और फ्रेंड्स, ध्यान रखिए खास करके जब भी आप कोई काढ़ा पीते हैं या फिर कोई भी सर्दी, खांसी, जुकाम की इस तरीके से होम रेमेडी आप यूज़ करते हैं तो कभी भी इसको पीने के बाद 1 घंटे तक पानी ना पिए। जब हम इसको पीते हैं तो हमारा गला थोड़ा सा गर्म हो जाता है और हमें उसको थोड़ी देर तक गर्म ही रहने देना है। तो ये रेमेडी बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है और आप इसको जरूर ट्राई कीजिएगा और अपने घर में बच्चे, बड़े, बुजुर्ग सबको बनाकर दीजिएगा। आई होप फ्रेंड्स आपको आज का ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। और अगर पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा। और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको आज का ये मेरा वीडियो कैसा लगा। आगे मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।